यहाँ पे गड्ढा है सामने ये वाला, इसे निकल नहीं रहा, इससे पीछे किया ट्रैक्टर को, ऊपर चढ़ा के लाएंगे अभी। और उसमें रेत भरी हुई है ट्राली में, आज इसको ले जा रहे हैं बाहर यहाँ से निकाल के। बहुत सारी रेत पड़ी थी, 8-10 ट्राली, बेचना है उसको, इसलिए बारिश लग गई थी तो निकल नहीं पाई वो। फिर चलो यहाँ से तो निकल गया, आगे देखते हैं क्या होता है। और पूरे ट्राली नहीं भरी है, इसमें से आधी खाली है, आधी को भरा है, तो गीला है सब लोग। हवा निकाला पहिया की। है यहाँ पे उस काफ़ी बड़ा, आराम दूर से ट्राली पे जाएगा। पीछे कर पीछे जान दो स्पीड में। लो गियर बदल दे, जो गियर रुक जाए। डार्लिंग निकल गई, डार्लिंग वो निकली टायर पट्टी। लो आगे देखते हैं निकलता है कि नहीं निकलता। यहाँ पे सबसे ज़्यादा रास्ता ख़राब है और उसके लिए हम लाए हैं रोड़ा भर के ट्राली में, पहले डालेंगे जिसके बाद निकालेंगे। तो रास्ते पे उनको डाल देंगे जिसके बाद निकालेंगे, वरना ट्रैक्टर है जो फंस जाएगा। ट्रैक्टर निकल जाएगा, ट्राली फंस जाती है वहाँ पे। चलो हाँ ले चल, ठीक है पटकना। इस रास्ते साइड में नाला है और इसकी वजह से सारा रास्ता ख़राब हो जाता है हमारा। हर साल यही प्रॉब्लम होती है, जब ट्रैक्टर निकालते हैं तो निकल नहीं पाता सही से। हर साल रास्ता करते हैं 2-4 हज़ार हर साल लगाते हैं। और भाई रास्ता है जो सब सामूहिक रास्ता है हमारा, तो कोई करने भी नहीं चाहता है इसको। पैसे लगाना कोई चाहता नहीं है, कोई आके आता नहीं क्या चलो रास्ते को सही कर लेते हैं। तो इस वजह से सबको प्रॉब्लम होती है। जैसे ट्रैक्टर निकाल देता
यहाँ तक कि बाइक तक नहीं जाती सूखे में भी। अब तो चलो ठीक है बारिश से गीला है, लेकिन सूखे में बाइक जाने का प्रॉब्लम होता है, बाइक तक नहीं जाती। इस टाइप से गड्ढे हो जाते हैं हर जगह। इधर बहुत दूर दूर से पानी आता है इधर खेतों का, इस वजह से क्या जगह कट जाती है हर साल। यहाँ पे चांस ज़्यादा है, यहाँ पर रास्ता पे यहाँ से इधर कर ले मैं ऐसे को। जान देते भाई, इधर गिर जाओ तो कहानी खत्म। तो आ गया है रोड, मेन रोड पर आ चुके हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और नए हैं तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू।